guys, how are you? I hope you are all doing well. Currently आज तो एक सेमिनार में जा रहा था विक्रम सूद द रोड चीफ इंटेलिजेंट ऑफिसर्स मतलब दिस इंटरेक्टिव सेशन तो नहीं था बट नेगेटिव लर्निंग फ्रॉम हिम इट इज़ वेरी एकदम सिंपल थे एंड उनकी जो लैंग्वेज ऑफ स्पीकिंग इज़ वेरी काम पीसफुल एंड वेरी सटीक मतलब क्लियर आंसर। तो उनको आंसर नहीं पता तो ना बोल देते थे डायरेक्टली, क्योंकि कुछ घुमा फिरा के आंसर देना। ये थोड़ा जो दो जन एक दूसरे भी थे, अतुल मनोजा करके कुछ नाम था, इट इंटरनेशनल जर्नलिस्ट, उनके साथ उनका डिस्कशन था। मेरे लिए तो बोरिंग था, वो दोनों आपस में बात कर रहे थे पूछताछ उनका। लास्ट में क्वेश्चन था, जो हमने क्वेश्चन लिख के दिए थे वो डायरेक्टली वहाँ से पूछ रहे थे। मेरा क्वेश्चन तो नहीं आया क्योंकि बहुत सारे थे, 63 कुछ अप्रोक्सीमेट थे, तो उसमें से 10 अप्रोक्सीमेट लिए थे, बाकी सब तो टाइम की वजह से नहीं हुआ था। एंड आफ्टर आई होम ईट हेल्थी एंड रिकवर 95% अप्रोक्सीमेट आई मोर देन 95% आई रिकवर। तो आज स्लीप में आ जाएगा जो 1 to 2% है बिफोर होना। आफ्टर आई टुडे लर्न द सलिंग द फर्स्ट इज गैप फाइटर कर दी क्या कहने वट पे want to go सबको फील करना है। एंड वन थिंग आई नो कि फ्रॉम द करंटली टुडे द आई रीड इट्स लाइक a स्टोरी फ्रॉम द डीसा फाउंडेशन साइड कि हमें पास जो हमारे पावर है, शक्ति है, दिमाग है, उस हलन पैर है, उसका हमें इस्तेमाल करना चाहिए। अगर हम उसे यूज़ नहीं करेंगे तो वो कमज़ोर पड़ जाएगी और वो एक दिन वो काम करना बंद पड़ जाएगी। तो इट इज़ वेरी हेल्पफुल फॉर मी। इट इज़ जस्ट याद दिलाए कि हमारे पास जो भी है इसका हमें पूरा इस्तेमाल करना है। एंड अदर थिंग कि हाँ, एक मैंने भी स्टार्ट किया एंड अभी करंटली मैंने भी स्टार्ट किया है कि डेली एंड आई लर्न फ्रॉम द संदीप महेश्वरी सर नौकरी वर्सेस बिजनेस वीडियो कि डेली सोने से पहले खुद को पूछना है कि आज मैंने नया क्या सीखा। अगर कुछ नया नहीं सीखा तो दिन बेकार है पूरा आपका। इट इज़ वेरी इम्पोर्टेंट कि आप कुछ ना कुछ डेली सीखो, डेली 1% बेटर। इट इज़ नॉट अ परफेक्ट बट डेली 1% इम्प्रूवमेंट केजन प्रिंसिपल है। इट इज़ वेरी हेल्पफुल। थैंक यू गाइस, सी यू इन नेक्स्ट वीडियो, टिल टाइम बाय बाय।